मैं इसको खोल करके क्लीन करूँगा। भले ही ये वर्किंग गुड है तो क्या हुआ, इसको साफ़ करेंगे ताकि आगे चल करके ये और किसी चीज़ को डैमेज ना करे, नुकसान ना करे। आज हम बनाने जा रहे हैं JBL का सबवूफर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं SUB140/230। ये पीस नो साउंड फॉल्ट के लिए है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। इसको हमने खोला है और ये इसकी कंडीशन है। इसके गम को हमें पूरी तरीके से निकालना होगा, पहले इसकी सफाई करनी होगी, इसके बाद ही पता चल पाएगा। उस जगह पर काफ़ी रस्ट के जैसा दिख रहा है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है, इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये अपना कलेक्टर का पॉइंट है, यहाँ पर -40 है। ये दूसरा है +19 है। ये बेस -41, माइनस दिक्कत है। वोल्टेज इक्वल होना चाहिए कलेक्टर पे, 20-20 वोल्ट प्लस माइनस। चलिए देखते हैं। सबसे पहला काम जो हमने किया है वो ये है कि इसके गम को हमने साफ़ किया है, क्योंकि गम कालापन की वजह से लीकेज क्रिएट करता है। अब हम इस बात पर ध्यान देंगे, एक तो ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर कंडीशन ठीक नहीं लग रही है, दूसरा कि यहाँ पर 40 वोल्ट क्यों बन रहा है, इस पर भी हम ध्यान देंगे। चलिए देखते हैं। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जला हुआ है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। R116 ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बगल में है, इसको हम चेंज करेंगे। मैंने जो है इसके 47 ओम्स के रेजिस्टेंस को चेंज कर दिया है, और आगे भी दिक्कत है। दिक्कत इस तरफ है, ये जो सेक्शन है बहुत ही ज़्यादा हीट हो रही है, और ये सेक्शन बिल्कुल भी हीट नहीं हो रही है। क्या दिक्कत है इसको हम अभी समझेंगे। क्या और भी कोई पार्ट्स ख़राब है इसमें, चलिए देखते हैं। इसके अंदर मैंने यहाँ के जो दोनों ड्राइवर थे ये हमने चेंज कर दिया है। ये तो बिल्कुल ही ओपन है, और ये वाला ठीक है, लेकिन मैंने बदली कर दिया है क्योंकि एक दूसरे से कनेक्टेड है, इसके लिए मैंने चेंज कर दिया है। ओवरऑल इसके अंदर 2 फॉल्ट मिले हैं। एक तो यहाँ के 47 ओम्स रेजिस्टेंस ओपन था, और दूसरा ड्राइवर ट्रांजिस्टर ओपन मिला है। ये है वो रेजिस्टेंस। चलिए अब हम इसको एक बार वोल्टेज वाइज चेक कर लेते हैं। वोल्टेज लेने से पहले मैं एक काम और करना चाहूँगा। इसके अंदर जो यहाँ पर जो ड्राइवर सेक्शन है और इसके पास जो गम लगा हुआ है वो काफ़ी कालापन है, इसको मैं निकाल कर साफ़ करना चाहूँगा ताकि ये लीकेज ना पैदा करे। क्योंकि इसमें जो यहाँ पर गम लगा हुआ था, इसी गम की वजह से ही ये
लीकेज पैदा हुआ, ट्रैक पूरे सड़ गए हैं, आप देख सकते हैं। तो मैं उस तरफ के गम को भी साफ करना चाहूँगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने निकाला है और इसकी कंडीशन आप देखिए कितनी ख़राब है। और ये है वो ट्रांजिस्टर, इसकी पिनें पूरी तरीके से ग्रीन ग्रीन हो चुकी है। ये सब लीकेज का कारण बनता है। यहाँ के गम को हमने साफ़ कर दिया है और साथ ही साथ इसके भी पिंस को हमने क्लीन किया है। ग्रीन ग्रीन जमा हो गया था और गम के हिस्से भी बहुत जमा थे वहाँ पर। अभी हम इसको फिट करेंगे, चलिए फिट करते हैं। ये इतनी सप्लाई इसमें बननी चाहिए कलेक्टर बेस पर। और इसके अंदर दिक्कत है, वो दिक्कत क्या है मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ। फिलहाल हम कुछ मधुर संगीत सुनते हैं। वर्किंग गुड है, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ है मैं इसकी चर्चा करना चाहूँगा। ये जो लिमिट सर्किट है और लिमिट सर्किट के बैक साइड में एक गम लगा हुआ है जो कि काफ़ी ही हालत उस मैं इसको खोल करके क्लीन करूँगा। भले ही ये वर्किंग गुड है तो क्या हुआ, इसको साफ़ करेंगे ताकि आगे चल करके ये और किसी चीज़ को डैमेज ना करे, नुकसान ना करे। जितना संभव हो सका उतना हमने इसको साफ़ किया है। आगे से ये उतना डैमेज नहीं करेगा, जो रस्ट था, सड़ गया था, वो नहीं होगा। चलिए अभी इसको हम फिट करेंगे। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।